विद्या भारती यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत। बच्चों, आज हम छायावाद की कवयित्री महादेवी वर्मा की कविता हिमालय से का अध्ययन करेंगे। छायावाद के आधार स्तंभों में महादेवी वर्मा का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। हिमालय से कविता पढ़ने से पहले आज हम महादेवी वर्मा के जीवन परिचय के बारे में जान लें। महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी में होलिका दहन पर्व के पर फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी माता का नाम हेमरानी व पिता का नाम गोविंद साहेब वर्मा था। इनके नानाजी ब्रज भाषा में कविताएं लिखा करते थे। उन्हीं से काव्य सर्जन की प्रेरणा महादेवी वर्मा को प्राप्त हुई। महादेवी वर्मा की माता धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी। मात्र 9 वर्ष की अवस्था में इनका विवाह स्वरूप नारायण वर्मा के साथ हुआ। उसी समय कुछ समय बाद इनकी माता का देहांत हो गया। इनका बचपन बड़े कष्टों में बीता और इनका वैवाहिक जीवन भी अधिक सुखमय नहीं रहा, परंतु महादेवी वर्मा ने अपने अध्ययन का क्रम जारी रखा और इन्होंने पढ़ने में अपना और भी अधिक मन लगाया। इन्होंने मैट्रिक से लेकर एमए तक की परीक्षाएं प्रथम श्रेणी से पास की और बाद में इन्होंने प्रथम श्रेणी से प्राप्त की और ये बहुत समय तक प्रयाग महिला विद्यापीठ में इन्होंने प्रधानाचार्य पद पर भी कार्य किया। कुछ इनकी अनेक रचनाएं चांद नामक पत्रिका में प्रकाशित हुई। सबसे इन्हें यामा काव्य रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ। इनकी काव्य प्रतिभा के लिए इन्हें मंगला प्रसाद पारितोषिक और शेख सरिया नामक पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इन्हें साहित्य की साधिका महादेवी वर्मा को भारत भारती पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। महादेवी वर्मा ने गद्य और काव्य दोनों रूपों में अपनी रचनाएं की। काव्य के क्षेत्र में इन्होंने निहार, रश्मि, सांध्य गीत, नीरजा, यामा आदि अनेक काव्य रचनाएं लिखी। गद्य के क्षेत्र में पथ के साथी, अतीत के चलचित्र, मेरा परिवार, स्मृति की रेखाएं, श्रृंखला की कड़ियाँ आदि इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं थी। इस पीड़ा की अमर गायिका महादेवी वर्मा का 11 सितंबर 1887 ईस्वी को यह आधुनिक युग की मीरा परलोकवासी हो गई। यह हिमालय से कविता महादेवी वर्मा की सांध्य गीत काव्य कृति से अवतरित है। यहाँ पर कवयित्री ने हिमालय की प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन किया है। हे चिर महान, यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल, बरसा जाती है रंगीन हास, शैली बनता है इंद्रधनुष, परिमल मलमल जाता बतास, पर रागहीन तू हिम निधान। कवयित्री कह रही हैं कि हे हिमालय चिर महान, हे हिमालय तुम सदैव महान हो। यह स्वर्ण रश्मि सूर्य सुनहरी किरणें, सुनहरी किरणें, श्वेत सफेद, भाल मस्तक,
हे हिमालय तुम सदैव महान हो, यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल। हे हिमालय, जब ये सूर्य की सुनहरी किरणें तुम्हारे बर्फ से ढके हुए सफ़ेद मस्तक को छूती हैं, बरसा जाती हैं रंगीन हास। जब ये सूर्य की सुनहरी किरणें तुम्हारे सफ़ेद बर्फ से ढके हुए मस्तक का स्पर्श करती हैं तो चारों ओर रंगीन हंसी सी बिखर जाती है। अर्थात ये बर्फ से ढके हुए तुम्हारे सफ़ेद माथे पर जब सूर्य की सुनहरी किरणें पड़ती हैं तो चारों तरफ रंगीन हंसी सी बिखर जाती है। शैली बनता है इंद्रधनुष और सूर्य की किरणें तुम्हारी चोटी पर पड़ने से, ये क्योंकि सूर्य की किरणों से जब इंद्रधनुष जो कई रंगों का होता है, जब उसकी किरणें तुम्हारे मस्तक को छूती हैं तो इंद्रधनुष रंग बिरंगा ऐसा प्रतीत होता है मानो हे हिमालय। शैली माने पगड़ी, तुमने अपने सिर पर इंद्रधनुष के समान अनेक रंगों वाली पगड़ी धारण कर रखी हो। इंद्रधनुष अनेक रंग बिरंगे रंगों वाला इंद्रधनुष ऐसा प्रतीत होता है जैसे हे हिमालय तुमने अपने सिर पर अनेक रंगों वाली पगड़ी पहन रखी हो। परिमल मलमल जाता बतास, परिमल माने सुगंध, बतास माने वायु। हे हिमालय, जब ये शीतल वायु तुम्हारे अंग प्रत्यंग में सुगंध का लेप कर देती है, अर्थात ये सुगंधित वायु तुम्हारा स्पर्श करके तुम्हारे पास से गुजर जाती है। पर रागहीन तू हिम निधान, हे हिम के निधान, हे हिम के भंडार, तुम रागहीन माने वैरागी। पर हे हिमालय, तुम्हारे ऊपर इन सब चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तुम वैरागी के समान हो, उदासीन हो। हे हिमालय, तुम वैरागी के समान हो, हे हिम के भंडार, तुम उदासीन हो, अर्थात तुम्हारे ऊपर इन सब चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। हे चिरमहान, हे हिमालय, तुम सदैव महान हो, यह स्वर्ण रश्मि छू श्वेत भाल बरसा जाती है रंगीन हास। हे हिमालय, जब तुम्हारे सफ़ेद बर्फ से ढके हुए माथे को, तुम्हारी चोटी को ये सूर्य की किरणें जब तुम्हारी चोटी पर पड़ती हैं तो चारों तरफ रंगीन हंसी सी बिखर जाती है और सूर्य की किरणों के बीच से चमकता हुआ इंद्रधनुष, रंग बिरंगा इंद्रधनुष ऐसा प्रतीत होता है मानो हे हिमालय तुमने अपने सिर पर अनेक रंगों वाली पगड़ी पहन रखी है। परिमल मलमल जाता बतास, हे हिमालय, वायु तुम्हारे अंग प्रत्यंग में सुगंध का लेप कर देती है। पर रागहीन तू हिम निधान, हिम निधान बर्फ के भंडार, हे हिमालय, तुम एक वैरागी के समान हो, तुम्हारे ऊपर इन सब चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। नभ में ग्रवित झुकता ने शीस, पर अंक लिए है दीन सार, सार माने मिट्टी। हे हिमालय, नभ आसमान को छूने वाला, हे हिमालय तुम्हारा मस्तक नभ में ग्रवित झुकता ने शीस, हे हिमालय आसमान को छूने वाला तुम्हारा मस्तक कभी भी किसी के सामने झुकता नहीं है। पर अंक लिए है दीन सार, फिर भी हे हिमालय तुम इतने महान हो कि तुम्हारा कभी भी ये मस्तक जो है, जो आसमान को भी छू लेने वाला है, ये किसी के सामने कभी भी झुकता नहीं है। फिर भी तुम अपनी अंक माने गोद में अनेक घास और मिट्टी को लिए हुए हो, अर्थात हिमालय पर्वत पर अनेक प्रकार की औषधियाँ, जड़ी बूटियों का निर्माण होता है। तो
कवयित्री कह रही हैं कि हे हिमालय, तुम्हारा आसमान को भी छू लेने वाला ये मस्तक जो है कभी किसी के सामने नहीं झुकता। तुम इतने महान हो, फिर भी तुम अपनी गोदी में अनेक घास और मिट्टी को लिए हुए हो। मन गल जाता है नत विश्व देख, मन गल जाता है, मन दया से भर जाता है। नत विश्व देख तन सह लेता है कुलिस भार, कितने मृदु कितने कठिन प्राण। कवयित्री कह रही हैं कि हे हिमालय, जब तुम इस संसार को अपने चरणों में झुका हुआ देखते हो तो तुम्हारा हृदय दया से भर जाता है। महादेवी वर्मा कहती हैं मन गल जाता है नत विश्व देख, नत माने झुका हुआ, विश्व माने संसार को। हे हिमालय, जब तुम इस संसार को अपने चरणों में झुका हुआ देखते हो तो तुम्हारा मन दया से भर जाता है। तन सह लेता है कुलिस भार, और तन माने शरीर, कुलिस माने कठोर। हे हिमालय, तुम्हारा शरीर जो है वह कठोर से कठोर भार को भी सहन कर लेता है। अर्थात तुम मन से कोमल और शरीर से कठोर हो। हे हिमालय, तुम्हारा इस संसार को अपने चरणों में झुका हुआ देखकर तुम्हारा मन दया से भर जाता है, और तुम्हारा शरीर जो है हे हिमालय कठोर से कठोर भार को भी सहन कर लेता है। कितने मृदु कितने कठिन प्राण। हे हिमालय, तुम अंदर से कितने कोमल हो और शरीर से कितने कठोर हो। टूटी है तेरी कब समाधि, झंझा लोटे सतहार हार। हे हिमालय, यहाँ पर कवयित्री ने हिमालय की दृढ़ता व अपनी भावनात्मक अभिव्यक्ति का वर्णन किया है कि हे हिमालय, हिमालय की दृढ़ता का वर्णन करते हुए कवयित्री कह रही हैं कि हे हिमालय, टूटी है तेरी कब समाधि। हे हिमालय, तुम एक योगी के समान समाधि लगाए हुए हो। जिस प्रकार एक योगी जो है जब समाधि लगा लेता है तो उसके ऊपर बाह्य किसी चीज़ का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। हे हिमालय, तुमने भी योगी के समान समाधि लगा रखी है। झंझा लोटे सतहार हार, झंझा माने तूफान, अनेक सत माने सैकड़ों, अनेक तूफान आते हैं, सैकड़ों तूफान आते हैं और हे हिमालय तुमसे टकराकर वापस लौट जाते हैं। हार हार में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। हार हार पुनरुक्ति प्रकाश। कि हे हिमालय, यहाँ अनेकों, हे हिमालय तूने एक योगी के समान समाधि धारण कर रखी है और आने वाले सैकड़ों तूफान तुझसे टकराते हैं और अपनी हार मानकर वापस लौट जाते हैं। एक और तो हे हिमालय तुम कितने कठोर हो। हार हार शब्द आया है यहाँ पर, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। जब किसी काव्य पंक्ति में एक शब्द की 2 बार आवृत्ति हो और उसका अर्थ एक हो, वहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। कि हे हिमालय, अनेक तूफान आते हैं और तुमसे टकराकर, सैकड़ों तूफान आते हैं और तुमसे टकराकर वापस अपनी हार मानकर लौट जाते हैं। बह चला द्रगों से किंतु नीर, द्रगों माने नेत्रों से, नीर माने जल। सुनकर जलते कण की पुकार, सुख से विरक्त दुख में समान। हे हिमालय, धूप से तपे हुए धूल के कणों की पुकार सुनकर तुम्हारे नेत्रों से जल बहने लगता है। महादेवी वर्मा कहती हैं, सुनकर जलते कण की पुकार। हे हिमालय, धूप से तपे हुए धूल के कणों की पुकार सुनकर बह चला द्रगों से किंतु नीर। हे हिमालय, धूप से तपे हुए धूल के कणों की पुकार सुनकर तुम्हारे नेत्रों से जल बहने लगता है। सुख से विरक्त दुख में समान। हे हिमालय, तुम सुख से विरक्त हो, विरक्त माने अलग हो जाना, दुख में समान और सुख दुख में
समान भाव से रहने वाले हो। यहाँ पर कवयित्री ने बताया कि हिमालय के ऊपर न सुख का कोई प्रभाव पड़ता है और न दुख का, अर्थात वो सुख में भी विरक्त, अलग सुख में और दुख में दोनों में एक समान भाव से रहने वाले हैं कि हे हिमालय, तुम्हारे ऊपर न सुख का कोई प्रभाव पड़ता है और न दुख का कोई प्रभाव पड़ता है। तुम सुख दुख में समान भाव से रहने वाले हो। मेरे जीवन का आज मुख तेरी छाया से हो मिलाप। महादेवी वर्मा हिमालय के सभी गुणों को अपने जीवन में अपनाना चाहती हैं। हे हिमालय, मेरे जीवन की मौन भावना तुम्हारी विस्तृत छाया से मिल जाए, अर्थात मेरे जैसे तुम्हारे अंदर हे हिमालय मौन रहने का गुण है, चुप रहने का गुण है, इस मौन भावना ये मेरे अंदर जो है इसका समावेश हो जाए। तेरी छाया से हो मिलाप। हे हिमालय, तेरी छाया से, अर्थात तुम्हारे सभी गुण जो हैं ये मेरे अंदर आ जाएं। मेरे जीवन का आज मुख तेरी छाया से हो मिलाप। महादेवी वर्मा कहती हैं कि हे हिमालय, तुम्हारी मौन भावना जो है तुम्हारी विस्तृत छाया से मेरा मिलाप हो जाए, अर्थात तुम्हारे अंदर जो ये गुण हैं ये सब मेरे अंदर आ जाएं। तन तेरी साधकता छूले। साधकता साधना का गुण। हे हिमालय, मेरा शरीर भी साधना की उस सीमा तक चला जाए, साधना की उस सीमा तक पहुंच जाए जहां तक तुम्हारी साधना पहुंची हुई है। अर्थात महादेवी वर्मा कह रही हैं कि हे हिमालय, जिस प्रकार तुम्हारे अंदर साधना का गुण है वो गुण मेरे अंदर भी आ जाए। जहाँ तक तुम्हारी साधना पहुँची हुई है मेरा शरीर भी उस साधना की सीमा तक पहुँच जाए। मन ले करुणा की था नाप। करुणा दया। और हे हिमालय, मेरे मन में भी तुम्हारे समान करुणा का, दया का भाव हो जाए। जितनी करुणा हे हिमालय तुम्हारे हृदय में है वो सब गुण मेरे अंदर भी आ जाए। साधना और करुणा का भाव हे हिमालय मेरे जीवन में भी आ जाए। उर्मे पावस द्रग में विहान। हे हिमालय, जिस प्रकार तुम्हारे हृदय में वर्षा का, पावस माने वर्षा का निवास है, उसी प्रकार मेरे हृदय में भी वर्षा का निवास हो। द्रग में विहान। विहान माने सवेरा, द्रग माने नेत्रों में। और महादेवी वर्मा कहती हैं कि मेरे हृदय में भी वर्षा ऋतु का निवास हो और मेरे नेत्रों में प्रातःकालीन सवेरा हो। कि महादेवी वर्मा कह रही हैं कि हे हिमालय, मेरे जीवन में तुम्हारे समान साधकता का गुण आ जाए और मेरे मन में, मेरा शरीर जो है, तुम्हारा शरीर जिस प्रकार कठोर है उसी प्रकार तन तेरी साधकता चूले, मेरा शरीर में भी तुम्हारे समान साधना का गुण आ जाए और मेरा शरीर भी जो है जहाँ तक तुम्हारी साधना उस सीमा तक पहुँची हुई है मेरा शरीर भी तुम्हारी साधना तक पहुँच जाए। मन ले करुणा की था नाप। था माने गहराई को। और मेरा मन भी जिस प्रकार तुम मन से दयालु हो हे हिमालय, मेरे मन में भी उसी प्रकार तुम्हारे समान करुणा का भाव भर जाए। उर्मे पावस द्रग में विहान। हे हिमालय, मेरे हृदय में, मन में वर्षा का निवास हो और मेरे नेत्रों में सदैव प्रातःकालीन सवेरा हो। इस प्रकार इस कविता में कवयित्री ने हिमालय की प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन किया है और हिमालय के जो गुण हैं उनको कवयित्री अपने जीवन में उतार लेना चाहती हैं, अपने जीवन में अपना लेना चाहती हैं।